Hello students, now welcome to Rashmi Singh classes. Today's topic is rulers and buildings. This is the topic from history for class 7th. In the previous part we have studied about the engineering skills. Two important skills were there in the 11th century. First is trivet style, that is also known as the corbel style, and the arquet style. In this part, we are going to study about the temple construction in early 11th century. 11th century में वो क्या planning करते थे, किस तरह plan करके दे the people constructed the temples. तो we'll take the two examples for this part. Number one is Kandariya Mahadev temples and Raja Rajeshwara temple. तो we'll take the Kandariya Mahadev temple, and this temple was constructed in 999 by the king Dhanangadeva, and this ruler belongs to Chandela dynasty. And this Kandariya Mahadev temple is in Madhya Pradesh mein hai, and built in Nagara style. There are two styles in India for constructing the temple: Nagara style and Dravidian style. Nagara style is very popular and common in the North India, and Dravidian style is in South India. Now look at the board. This is the North India. Here the Nagara style is common, and this is South India. There in this place the Dravidian style of temples were constructed. So we'll study about the Nagara style temple, and it was the place where king and his family members gathered. Means this is the Garbhagriha. Now listen carefully. This is the map or layout planning of Kandariya Mahadev temple. This was the entrance, and this enclosure is known as Mandapa, and after Mahamandapa, this is the place where the deities were placed, were known as Garbhagriha. ठीक है, entrance gate के just बाहर is Mandapa. Mandapa is the pillared hall. एक pillared hall होता था, the transition area which separates the temple from the rest of the world, from temple. What does it means? ये इस gate के अंदर enter करने से ये जो area था ये मंदिर से और जो world था उससे separate करता था लोगों को. And this is the place, means Mandapa is a place where the common religious rituals and ceremonies take place. यहाँ पे rituals और ceremonies अभी भी, that's why I'm taking the takes place in this area. And Mahamandapa is a place where the religious music and dance were performed by the people in front of deities, and this is the place where the deities were placed. तो ये उनका एक simple सा planning होती थी मंदिर की. ये देखिए, ये इसका मैंने आपको मंदिर बताया हुआ है, and this is the शिखर्स, जिसको हम शिखर कहते हैं, शिखरास. And in Nagara style temples, the temple has too many sikhras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. There were so many sikhras in Nagara style temple. This is the Garbhagriha. Garbhagriha kahan hota tha? Bilkul jo sikhra hota tha, jahan pe kalash rakha jata tha, uske just niche is the place for placing the deities. वो place जहाँ पे होती, इस place पे deities को या जो देवताओं की जो मूर्ति होती थी उसको place किया जाता था. And this is the Mandapa, and Mandapa. This is Garbhagriha. And one important thing, the temple was built on high platform. ये जो temple, Nagara style temple, generally they built on the high platform. एक raised platform बनाया जाता था, उसके ऊपर temple का construction होता था. Clear? And the temple was built on the high platform with steps leading up to it, और सीढ़ी चढ़ के temple के अंदर entry लेनी होती थी. तो this is the rough diagram. These are the steps, entrance, Mandapa, Mahamandapa, and Garbhagriha. This is the शिखर्स, इसको शिखर कहते हैं, और इसका जो होता है बस शेप इज कार्विलाइनर. कार्विलाइनर मीन्स ये थोड़ा सा कर्व लिया हुआ इसका शिखर होता है, इन अ लाइनर वे. तो दिस इज द प्लानिंग ऑफ
द नागरा स्टाइल टेम्पल, जिसमें हम कौन सा एग्जाम्पल लिया है, कंजारिया महादेव टेम्पल विच वॉज बिल्ट बाय द चंदेला डायनेस्टी, एंड द खजुराहो टेम्पल कॉम्प्लेक्स कंटेन रॉयल टेम्पल्स. खजुराहो के जो टेम्पल्स हैं वहाँ पे कॉमनर्स वर नॉट अलाउड, वहाँ पे कॉमन पीपल जो गर्भा गृह के अंदर अलाउड नहीं है, ओनली द किंग प्रीस्ट एंड द देयर किंग्स फैमिली मेम्बर्स वर अलाउड, वहाँ पे सिर्फ वो ही अलाउड होते थे नहीं. और बाकी जो मंडपा होता था, मंडपा इज ओपन फॉर द कॉमन पीपल फॉर रिलीजियस सेरेमनी एंड रिचुअल्स, जहाँ पे शादी और ये सब होते थे. एंड मंडपा में रिलीजियस म्यूजिक, डांस, प्रवचन, कीर्तन ये सब हुआ करता था. एंड दिस इज द गर्भागृह. ये प्लानिंग थी ये कंदारिया महादेव टेम्पल. क्लियर? नाउ कम टू द राजा राजेश्वरा टेम्पल. राजा राजेश्वरा टेम्पल वॉज लोकेटेड इन तंजावुर इन केरला. केरला स्टेट में है एंड कन्नूर डिस्ट्रिक्ट में. एंड इट वॉज बिल्ड इन द्रविड़ियन स्टाइल, क्योंकि साउथ इंडियन टेम्पल्स दे वो बिल्ड इन द्रविड़ियन स्टाइल. इसमें द्रविड़ियन स्टाइल का एक कॉमन जो फीचर था वो ये था, द टेम्पल वॉज बिल्ड इन अ बाउंड्री, उसके चारों तरफ एक बहुत बड़ी, सपोज दिस इज अ टेम्पल और उसके चारों तरफ एक बहुत बड़ी बाउंड्री हुआ करती थी. एंड यहाँ पे गेट, एंड दीज गेट्स वर नोन एज गोपुरम्स, उनको गोपुरम, बहुत बड़े बड़े गेट होते थे, उनको गोपुरम बोला जाता था. एंड दिस राजा राजेश्वरा टेम्पल वॉज वेरी पॉपुलर. क्यों पॉपुलर है? बिकॉज इट हैड द टॉलेस्ट शिकारास. शिकारास मीन्स शिखर, जो उसका शिखर है वो सबसे ऊंचा था एट दैट टाइम, जितने भी टेम्पल्स थे सबसे ऊंचा था. एंड द इम्पॉर्टेंट थिंग वॉज 90 टन स्टोन फॉर प्लेस्ड ऑन द टॉप. 90 टन का पत्थर जो था वो उसके टॉप पे रखा गया था. एंड इट वॉज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज इट वॉज टू हैवी टू लिफ्ट मैनुअली, उसको आदमी ऊपर नहीं पहुंचा सकता था. तो वो कैसे लेके गए 90 टन का पत्थर एकदम टॉप के ऊपर, बिकॉज एट दैट टाइम देयर वर नो क्रेन, कोई क्रेन वगैरह भी नहीं होती थी. देन दे बिल्ट इनक्लाइंट पार्ट टू द टॉप. अब उसके लिए भी उन्होंने एक रास्ता खोज लिया. क्या क्या? एक इंक्लाइंड पाथ बनाया. इंक्लाइंड पाथ सबको पता होता है ना, थोड़ा सा स्लोप किया हुआ जो पाथ होता है. आपको याद होगा द बर्निंग ट्रेन में भी ट्रेन को रोकने के लिए वो इंक्लाइंड पाथ बनाया करते थे. क्लियर? तो यहाँ पे भी दे बिल्ट इंक्लाइंड पाथ टू द टॉप ऑफ द टेम्पल. इट वॉज 4 किलोमीटर लॉन्ग, नॉट वेरी स्टीप. ये देखिए आपको डायग्राम बताया हुआ है, रफ डायग्राम है. सपोज दिस इज द टेम्पल, तो यहाँ टॉप पे पहुंचाने के लिए एक इंक्लाइंड पाथ बनाया करते थे. दिस इज द इंक्लाइंड पाथ, और बहुत स्टीप नहीं होता था. मीन्स इस पाथ को हम यहाँ भी एंड कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे रोलर से पत्थर को चढ़ाना इज टू डिफिकल्ट. तो बहुत स्टीप नहीं बना के थोड़ा सा लॉन्ग बनाया करते थे इंक्लाइंड पाथ. और जैसे जैसे मंदिर का कंस्ट्रक्शन ऊंचा होता जाता था, इंक्लाइंड पाथ की लेंथ बढ़ती जाती थी. मंदिर और ऊपर हो गया, यहाँ पे इंक्लाइंड पाथ की लेंथ और बढ़ गई. समझ में आया? इस तरह वो इंक्लाइंड पाथ बनाते थे. एंड दे प्लेस दर बोल्डर्स ऑन रोलर्स एंड रोल्ड इट ऑल द वे टू द टॉप. और यहाँ पे जो बड़े बड़े बोल्डर्स होते थे, पत्थर जो बड़े बड़े, उनको रोलर्स पे रखते थे और रोल करते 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 टॉप पे ले जाया करते थे. और टॉप पे वो आपका बोल्डर पेस्ट हो जाता था. पेस्ट का मतलब वहाँ पे प्लेस हो जाता था. ठीक है, जैसे ये प्लेस कर दिया यहाँ पे. एंड उसके बाद जब कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो जाता था तो इस इंक्लाइंड पाथ को डिसमेंटल मीन्स तोड़ दिया जाता था. द पाथ वॉज डिसमेंटल्ड आफ्टर द टेम्पल कंस्ट्रक्टेड. टेम्पल कंस्ट्रक्शन के बाद ये आपका जो ये एरिया है इसको डिसमेंटल कर दिया जाता था, सिर्फ मंदिर वाला एरिया रह जाता था. क्लियर? तो अब ये कैसे पता चलेगा जो मैंने आपको स्टोरी बताई है सही है कि नहीं है? इसका भी एक एविडेंस है, चारुपल्लम विलेज. चारुपल्लम विलेज जो है वो अभी भी है, और वहाँ के रेसिडेंट्स ऑफ दिस विलेज रिमेंबर द एक्सपीरियंस ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑफ द टेम्पल. वहाँ के जो लोग हैं वो अभी भी एक्सपीरियंस करते हैं कि कंस्ट्रक्शन कैसे हुआ था.
एंड विलेज के पास से ही वहाँ से इंक्लाइंट पाथ बनाया गया था और इसी चारुपल्लम विलेज का नाम उन्होंने क्या दिया, द विलेज ऑफ इंक्लाइन। अब यहाँ पे देखिए, कोई यहाँ के ऊपर कोई एक आपको यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म नज़र नहीं आएगा, सिंपल जो लैंड है वहाँ पे कंस्ट्रक्शन होता है एंड इट वॉज कवर्ड बाय एनक्लोजर और बाउंड्री एंड दिस शिखर इज नोन एज विमाना, इसको विमाना बोलते हैं एंड दिस इज द गर्भागृह। अगेन जो हमारा ऊपर जो शिखर है उससे बिल्कुल वर्टिकल नीचे आके यहाँ पे डेटीज जो है उनको प्लेस किया जाता है गर्भागृह एंड दिस इज नोन एज विमाना एंड दिस इज गोपुरम। गोपुरम जो मैंने आपको यहाँ बताया था, जो बड़े बड़े गेट बनाए जाते हैं उनको गोपुरम कहते हैं। तो वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन द नागरा स्टाइल एंड द्रविडियन स्टाइल? इन नागरा स्टाइल टेम्पल दे वर बिल्ट ऑन द रेस प्लेटफॉर्म, और ये किस पे बनाए जाते हैं? सिंपल लैंड, कोई रेस प्लेटफॉर्म नहीं होता है। एंड दीज टेम्पल्स वर बिल्ट, देयर इज बाउंड्री अराउंड दीज टेम्पल्स, एक बाउंड्री होती है चारों तरफ, कोर्टयार्ड होता है जहाँ पे ये टेम्पल बनाए जाते हैं और इसके चारों तरफ कोर्टयार्ड नहीं होता है, क्लियर। एंड दिस शिखर इज नोन एज विमाना इन साउथ इंडियन टेम्पल्स, और इसकी जो शेप होती है पिरामिडिकल होती है, पिरामिड्स की तरह होती है, और यहाँ पे जो शेप होती है थोड़ा कार्वी लाइनर टाइप की शेप होती है, क्लियर। एंड दीज टेम्पल्स इन नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स दे वर यूज ओनली फॉर द प्रेयर्स, हम यहाँ पे रिलीजियस सेरेमनी करते हैं और यहाँ पे मल्टीपर्पज चीज़ें होती हैं, यहाँ पे एजुकेशन भी इम्पार्ट की जाती है, प्रॉब्लम्स भी सॉल्व की जाती हैं एंड रिलीजियस सेरेमनीज भी यहाँ पे परफॉर्म की जाती हैं। सो दिस इज ऑल अबाउट द टेम्पल कंस्ट्रक्शन। बेटा समझ में आया है? देन लाइक एंड सब्सक्राइब द channel and don't forget to press the bell icon. Thank you.